Hello friends, my name is Rohit and I am the hosting of my channel The Mob Riding Commando. So guys, पहले तो वेलकम हमारे YouTube चैनल पे। तो मैं बताना चाहूँगा गाइस कि एक संडे राइड की थी हमने, जो पहला राइड था हमारा मानसून का। तो उसमें काफ़ी सारा एंजॉय किया था। गए थे कसारा घाट में, एक विही गाँव कर वहाँ पर एक गाँव, वहाँ पर एक अच्छा वाटरफॉल है, उसके सीन भी वीडियो में बताए गए। सो गाइस, ये वीडियो तो थोड़ा सा लेट डाल रहे यूट्यूब पे। काफ़ी सारा मज़ा किया था वहाँ पर, एंजॉय किया था। 3-4 बाइक थी और एक सुपर कार भी थी, मर्सिडीज बेंज। सो गाइस, लेट स्टार्ट करते हैं वीडियो को और काफ़ी सारा मज़ा करेंगे इस वीडियो के साथ। सो गाइज, अभी तक सिंगल खड़ा हूँ। अभी सौरभ आया है पीछे, कुछ तो वॉशरूम में कर रहा है, आई डोंट नो। बट बारिश हो रही है, राइड का मज़ा तो कुछ आ नहीं रहा है अभी तक। हाल फिलहाल ये देखे सौरभ आ गया हाल फिलहाल तो बस यही चल रहा है, बैठे बैठे एक ही जगह पर हेडे खेल रहे थे। बेनिली राइडर आ चुका है, वहाँ पर है, दिखाऊंगा। बंदर नाचेगा, ज़रूर नाचेगा, वहाँ पे दिखाऊंगा आएगा तो। सौरभ लेट का चला। बाइक अच्छा है, बाइक भी धुल रही है। ये नामदेव वीडियो कॉल कर रहा है, ये नामदेव वीडियो कॉल कर रहा है। क्या करे, बारिश की वजह से राइड में प्रॉब्लम हो रही है। सौरभ आम्ही देते मला ते पाणी पडत होतं। अरे मगाशी एक दुकाळी स्कॅमलरवाला थांबलेला तो। सो गाइज, स्टे ट्यून आज के लिए। तो बस इतना नहीं बोलना चाहूँगा, अभी आगे और वीडियो है। ऑन द रोड का रोड ट्रिप में दिखाऊंगा, जैसे चलेगा वैसे। तब तक के लिए गाइज स्टे ट्यून। गाइज, ये पुष्पक आ रहा है, दे सकते हैं उसके बेनेली 600 ब्लैक कलर 2016 एडिशन आई थिंक। गब्बू, how was your experience? पावसान गाडी चालवायला मजा येते ना। ओ राइडिंग बूट। सो गाइज, और यहाँ पर काफ़ी सारी बाइक जुट जाएंगी। तब तक के लिए गाइज स्टे ट्यून रहिए। सो आज के लिए स्पेशल है मर्सिडीज। आज के राइड की स्पेशल चीज़ है मर्सिडीज़, जो कि शिवा चलाने वाला है। बाइक छोड़ दी है उसने चलाना। अमित हाय बेंच, एवढा टाइम लागला, 7चा टाइमिंग आहे बोलते। हे अमित की खटारा है। प्लास्टिक का डब्बा जो कि 2000 आई थिंक 1920 से चला रहा है, वो ईस्वीसन पूर्व की R15। ये आज का स्कॉट स्टिकर है आज के राइड के लिए, जो हम पेस्ट करने वाले हैं। क्या नहीं सब बाइक के ऊपर। सो पहला स्टिकर लगेगा आज का गुड्डू के बाइक पर। फ्रंट ला सो ये स्टिकर पेस्ट कर रहे हैं बेनिली पे, द मॉब राइडर। आज के राइड का स्पेशल थिंग। और 15 अगस्त में तो और देखने को मिलेगा गाइस, सो प्लीज स्टे ट्यून।
Nobody ever knows, nobody ever sees. I left my soul back then. Oh, I'm too weak. Most nights I pray for you to come home, praying to the Lord, praying for my soul. See things change, 'cause when I'm living on my own, I wanna take it back and start again. Most nights I pray for you to come home. So hello guys, we will reach ashoka waterfall. So ये अभी नया बना है जो आप देख रहे हैं फ्लोरिंग में, ये आज इसके साल की ओपनिंग हो चुकी है। सो पहले ऐसा नहीं था, पहले काफ़ी पत्थर वाला रास्ता था। लुक एट द वाटरफॉल आउटसाइड। और ये हमारा कैमरा है जिससे आज हम सेटअप लेने वाले हैं। लुक एट द सीन गाइस, इट्स लुक रियली ऑसम। The scene is really awesome guys, and look at the weather condition is good. बस थोड़ा सा चढ़ने उतरने में तकलीफ हो रही है, लेकिन ठीक है। Nobody ever knows, nobody ever sees. I left my soul back then. Oh, I'm too weak. Most nights I pray for you to come home, praying to the Lord, praying for my soul. See things change, 'cause when I'm living on my own, I wanna take it back and start again. Most nights I pray for you to come home, praying to the Lord, praying for my soul. This is the whole view of the ashoka waterfall. Look like a beauty of a nature. काफ़ी सारे लोग यहाँ पे आते हैं देखने के लिए इस नेचर को। और अभी महाराष्ट्र सरकार वन विभाग ने इसको एक काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म लाके कर दिया है, जो कि स्टेयर्स वगैरह बना दिए है। पहले इतना अच्छा नहीं था, लेकिन अभी काफ़ी अच्छी फैसिलिटीज़ भी दी है। ये आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा वाटरफॉल। अभी पानी थोड़ा सा कम आ रहा है, नहीं तो इधर तक तो बहुत सारा पानी हो जाता है। सभी अभी एंजॉय कर रहे हैं, मज़े ले रहे हैं। टिल एक लास्ट तक जाता है ये रिवर। सो गाइज, if I told you this was only
only gonna hurt if I warned you that the fire's gonna burn? Would you walk in? Would you let me do it first? Do it all in the name of love. Would you let me lead you even when you're blind? In the darkness, in the middle of the night, in the silence, when there's no one by your side, would you call in the name of love? In the name of love, name of love, in the name of love, name of love, in the name of would you rise up, come and meet me in the sky? Would you trust me when you're jumping from the heights? Would you fall in the name of love? When there's madness, when there's poison in your head, when the sadness leaves you broken in your bed, I will hold you in the depths of your despair. But it's all in the name of love, in the name of love. आज का वीडियो इधर ही समाप्त होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया रहेगा तो लाइक कीजिए, और भी ज़्यादा पसंद आए तो कमेंट कीजिए। अगर आपको और भी अच्छा पसंद आ रहा है तो शेयर करना ना भूले। उससे भी ज़्यादा पसंद आए तो आप सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो गाइज, मी रोहित डोंगरे, मैं अमित पाटिल, साइनिंग ऑफ टू द चैनल। और हाँ, राइट सेफ, राइट स्मार्ट।